सारी संगत नूं वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। श्री गुरु ग्रंथ साहिब दे अंक नंबर 1058 ते हेठो 2, 4, 6 लाइना छड़ के है मारू महला तीजा। गुरमुख नाद वेद विचार। कोई नाद वजाउंदा है, संगीत वजाउंदा है, कोई वेदां दी विचार करदा है, पर गुरु तो पता लगता है कि परमात्मा का नाम ही सिख लई नाद वजाउणा है, परमात्मा का नाम ही वेदां दी विचार है। गुरमुख ज्ञान ध्यान अपार। गुरु राही पता लगता है कि परमात्मा का नाम ही ज्ञान है, परमात्मा का नाम ही ध्यान है। अपार परमात्मा गुरमुख कार करे प्रभ पावे, गुरमुख पूरा पाए। जड़ा गुरमुख हुंदा है गुरु दे आखे लगता है। गुरमुख कार करे प्रभ पावे, परमात्मा नूं जो पाउंदा है गुरमुख ओ कम करदा है, अपनी मर्जी नहीं करदा। गुरमुख पूरा पाइंदा ते जिहड़ा गुरमुख है ओ परमात्मा जो पूर्ण है ओनू पा लैंदा। गुरमुख मनुआ उल्ट परावे। जिहड़ा गुरमुख हुंदा है ओ अपने मन नूं माया वल्लों उल्टा लैंदा है। हुण ते असीं माया दे मोह च हाँ, हराम दी कमाई कमाउण दे लोग लगे हुए हन। जिहड़ा गुरमुख है ओह हराम दी कमाई वलों अपने मन नूं उलटा लैंदा है। ओह सिर्फ ते सिर्फ दसां नूहां दी किरत करदा है। गुरमुख बाणी नाद वजावै। जिहड़ा गुरमुख हुंदा है ओहदे लई बाणी ही नाद वजाउणा है। गुरमुखी जिहड़ी बाणी है यही नाद वजाउणा है। गुरमुख सच रत्ते बैरागी, निज कर वासा पाइंदा। जिहड़े गुरमुख हुंदे ने सच रत्ते ओह नाम च रंगे जांदे हन। बैरागी ओह मोह माया तो निर्लेप हो जांदे हन। निज कर वासा पा, निज कर हुंदा परमात्मा दा घर, उन्हां नूं परमात्मा दे घर च वसना मिल जांदा है, भाव सचखंड नूं चले जांदे हन, क्योंकि नाम च रंगे गए, बैरागी हो गए, मोह माया तो निर्लेप हो गए। गुर की साखी अमृत पाखी, सच्चे शब्द सच सपाखी। जिहड़ी गुरु दी सिख्या है अमृत पाखी, ਉਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਮਈ ਬੋਲ ਹਨ। ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਅੰਮ੍ਰਿਤਮਈ ਬੋਲ ਹਨ, ਅਮਰ ਕਰ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਬੋਲ ਹਨ। ਸੱਚੇ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚ ਸੁਪਾਖੇ। ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਨਾਮ ਰਾਹੀਂ ਸੁਪਾਖੇ ਵਡਿਆਈ ਕਰਨਾ, ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਕਰਨਾ। मनुख परमात्मा दे नाम राही फिर परमात्मा दी सिफत सलाह करदा। सदा सच रंग राता मन मेरा, सच्चे सच समाइंदा। मेरा जिहड़ा मन है वह परमात्मा दे नाम च रंगिया गया। सच रंग राता परमात्मा दे नाम च रंगिया गया है। सच्चे सच समाइंदा ते हुण परमात्मा दे नाम विच लीन रहिंदा, परमात्मा दे नाम विच समाया रहिंदा। गुरमुख मन निर्मल सत सर नावै। ये नावै नहीं पर नन्ने दे पैर च हाहा लग के पर नावै। सत सर हुंदा नाम रूपी सरोवर। जिहड़ा गुरमुख है ओह नाम रूपी सरोवर च नहाउंदा। ਉਹ ਪਾਣੀ ਵਾਲੇ ਸਰੋਵਰ 'ਚ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਸਰੋਵਰ 'ਚ ਨਹਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਮਨ ਨਿਰਮਲ, ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ।
ਭਾਵ ਨਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਸਰੀਰ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਮਨ ਦਾ ਨਹੀਂ। ਮਨ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਾਮ ਨਾਲ ਹੀ ਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਲਈ ਨਾਮ ਦੇ ਸਰੋਵਰ 'ਚੋਂ ਨਹਾਉਂਦਾ। ਫਿਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਮੈਲ ਨਾ ਲੱਗੇ ਸੱਚ ਸਮਾਵੇ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਮੈਲ ਨਹੀਂ, ਮਨ ਨੂੰ ਮੈਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ, ਹੁਣ ਮਨ ਨੂੰ ਮੈਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ, ਸੱਚ ਸਮਾਵੇ, ਇਸ ਲਈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਿਰਮਲ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਫਿਰ ਦੋਨਾਂ ਦਾ ਮੇਲ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਸਾਡਾ ਮੇਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਹੁਣ ਭਾਵੇਂ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਮਾੜੇ ਕੰਮ ਕਰਦੇ, ਪਰ ਪਹਿਲਾਂ ਦਾ ਮਨ ਮੈਲਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਹੋਣ 'ਤੇ ਟਾਈਮ ਲੱਗੇਗਾ। ਜਿਵੇਂ ਕੱਪੜਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੈਲਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਧੋ ਧੋਣ ਨਾਲ ਮੈਲ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀ, ਕਈ ਵਾਰ ਉਹਨੂੰ ਧੋਣਾ ਪੈਂਦਾ ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਡਾ ਮਨ ਰੂਪੀ ਕੱਪੜਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿੰਨੇ ਜਨਮਾਂ ਦਾ ਮੈਲਾ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਧੋਣ ਨਾਲ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। ਬੜੇ ਸਾਲ ਸਿਮਰਨ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ, ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨੀ ਪਏਗੀ, ਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਕਿਤੇ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਹੋਵੇਗਾ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਮਨ ਨਿਰਮਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਮੇਲ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਤਰਲੇ ਕੱਢਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋਣ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾ ਲਓ ਨਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮੇਰੀ ਸ਼ਰਤ ਪੂਰੀ ਕਰੋ, ਬਸ ਤਰਲੇ ਕੱਢਣ ਨਾਲ ਕੀ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦਿੱਤਾ ਨਾਮ ਗੁਰੂ ਰਾਹੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਕਰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਜੋ ਨਵੀਂ ਮੈਲ ਨਾ ਲੱਗੇ, ਕੋਈ ਮਾੜਾ ਕਰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਨਾਮ ਜਪੀ ਜਾਣਾ ਜਪੀ ਜਾਣਾ। ਇੱਕ ਜਨਮ, ਦੋ ਜਨਮ, ਜਿੰਨੇ ਜਨਮਾਂ ਜਾ ਕੇ ਮਨ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਆਪੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਾਮ ਲਾ ਲਵਾਂਗਾ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਹੋ ਸਕੇ ਬੁਰਾਈਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਕੇ ਰਹਿਣਾ, ਕੋਈ ਵੀ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਬੁਰਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਸਿਆਣੇ ਬਿਆਣੇ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਅਣਚਾਣੇ 'ਚ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਮੁਆਫ਼ੀ ਮਿਲ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਬੱਚਾ ਜਾਣ ਕੇ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ, ਅਣਜਾਣੇ 'ਚ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਮੁਆਫ਼ੀ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਉਹੀ ਬੱਚਾ ਜਦੋਂ ਵੱਡਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਜਾਣ ਕੇ ਗਲਤੀ ਕਰਦਾ, ਫਿਰ ਮੁਆਫ਼ੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀ ਹੈਗੀ। ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ, ਕਾਕਾ ਚੋਰੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ? ਨਾ ਜੀ ਸਰ ਜੀ, ਚੋਰੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਵੱਡਾ ਹੋ ਕੇ ਉਹੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਇਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਗਿਆਨ 'ਤੇ ਹੈ, ਗਿਆਨ 'ਤੇ ਹੈ, ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਕਰਮ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਕਰਮ ਫਿਰ ਮੈਲ ਲਾਉਂਦਾ ਮਨ ਨੂੰ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਨਾਮ ਜਪੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਜਪੀ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਉਹ ਮੈਲ ਲੈ ਜਾਵੇਗੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਲ ਨਾ ਲੱਗੇ ਸੱਚ ਸਮਾ। ਜਦੋਂ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਸਰੋਵਰ 'ਚ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਉਹਨੂੰ ਮੈਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਅਤੇ ਸੱਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੀਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਸਮਾ ਜਾਂਦਾ। ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਕਮਾਵੇ ਸਦ ਹੀ, ਸੱਚੀ ਭਗਤ ਦ੍ਰਿੜਾਏਗਾ। ਉਹ ਫਿਰ ਸੱਚੋ ਸੱਚ ਕਮਾਵੇ, ਫਿਰ ਉਹ ਨਾਮ ਹੀ ਨਾਮ ਜਪਦਾ ਹੈ, ਸਦ ਹੀ ਸਦਾ ਹੀ ਨਾਮ ਹੀ ਜਪਦਾ। ਸੱਚੀ ਭਗਤ ਦ੍ਰਿੜਾਏਗਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਆਪਣੇ ਮਨ 'ਚ ਦ੍ਰਿੜ ਕਰਦਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਸੱਚ ਬੈਣੀ, ਗੁਰਮੁਖ ਸੱਚ ਨਹੀਂ, ਗੁਰਮੁਖ ਦੇ ਬੋਲਾਂ 'ਚ ਵੀ ਸੱਚ ਅਤੇ ਉਹਦੀ ਤੱਕਣੀ 'ਚ ਵੀ ਸੱਚ, ਉਹਦੇ ਬੋਲਾਂ 'ਚ ਵੀ ਸੱਚ, ਉਹਦੇ ਦੇਖਣ 'ਚ ਵੀ ਸੱਚ। ਰੱਬ ਬਾਰੇ ਬੋਲਦਾ ਹੈ, ਹਰ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਰੱਬ ਹੀ ਦਿਸਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਨੈਣਾਂ 'ਚ ਵੀ ਰੱਬ। ਗੁਰਮੁਖ ਸੱਚ ਕਮਾਵੇ ਕਰਨੀ, ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਮੁਖ ਹੁੰਦਾ ਸੱਚ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਸੱਚ ਦੀ ਕਮਾਈ ਅਤੇ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦੀ।
यही यही करनी है, यही उत्तम कर्म है। उत्तम कर्म की है, सारे कर्म है जो उत्तम कर्म की है, नाम जपना, सच दी कमाई करना। सद ही सच कहे दिन राती, अवरा सच कहे नहीं। वो दिन रात परमात्मा दे नाम जपदा रहिंदा जपदा रहिंदा, अवरा होरां तो भी सच कहिंदा, नाम जपवाउंदा है, आप भी जपदा रहिंदा, होरां नूं जपण लई कहिंदा। असीं दूजिआं नूं उही कहिंदे हां जो असीं आप करदे। एक तो हुंदा है वी सानूं पैसे दित्ते जांदे, तूं कह, उह तां असीं आप नहीं भी जपदे, पर सानू क्योंकि कहने दे पैसे मिलते हैं असी कही जाने। पर जे असी पैसे नहीं लेंदे, मान लो फिर आप मैं बाणी पढ़दा तो मैं कहना भाई बाणी पढ़िया करो, तो कोई आके मैं कहता बाबा जी मैं तो बाणी पढ़नी नहीं आती है, लिया भाई मैं तेन सिखा दिना। मेरे कहने नाल की जे साधन ही नहीं है, साधन ही नहीं तो कहने का की फायदा है। कई महात्मा तो मैं सुने भाई सहज पाठ कराया करो, उन्होंने पड़ुआ ने पूछे भी तुम किन्निया को संथ्या देती है, बी है भी तुम किन्निया को संथ्या देती है, भी जो आप पाठ कराया कर जिन्हें श्रोमणी कमेटी के गुरुद्वारे ने क्वालीफाइड भाई रख, क्वालीफाइड भाई ही अगे कुछ करेगा, उन्हें 20-25 हज़ार रुपया महीना तनखा दया कर के भाई तुसी अगे पाठ सिखाओ, तो नाल प्रचार करने इन्ने बजे तो लेके इन्ने बजे तक पाठ सिखाया जा करे, अच्छी तनखा दो। जगरावा जरा डेरा है संत बाबा आनंद सिंह जी का, उन्होंने मेरी वीडियो देखी इंटरव्यू जी हुई, वो कहन जी ये तो मैं तुहाडे कोल बड़े जबरदस्त पाठी ने। मैं हाँ जी, सानू एक पाठी दे दो, असीं 35,000-40,000 मैं महीना भी देवांगे, रहण नूं मुफ्त थां देवांगे, लंगर पानी मुफ्त होएगा, उन्हें कल्ले रहना कल्ला रह ले, परिवार समेत रहना परिवार समेत रह ले, पर साडा कोई पाठी जाण नूं तैयार नहीं है। कह जी इत्थे सानू तुहाडा भेत आ गया है, सुभा का पता लग गया, उसे पता नहीं कहो जे लोग हो टोकट कई करते रहना, असं इतो भी नौकरी गुआ लीए फिर तुम साड़ी थान से कोई होर रख लेना। मैं हाँ तो कुदरती गल रखना, असं अपना काम करते हूँ। कुड़िया ने उन्होंने वो तो जाने मुंडे ही मुंडे है, तो हर एक मुंडे ने भेजे ने मुंडिया जे चजदे ने पाठी उन्होंने चु भेजे जाते, वो कहिंदे असीं अपना 3-व्हीलर चलाने हैं जी, 13-14 हज़ार तुहाडे तों मिल जांदा, 14-15 हज़ार रुपया असीं कमा लैंदे, असीं 1,000 रुपया रोज दा कमा लैंदे, सानूं की लोड़ है असीं घर बार छड्ड के एडी दूर जाइए। उह जांदे नहीं इस करके, पर बहुत सारे लोग ने जिहड़े जाण नूं तैयार ने उन्हां नूं वो नहीं रखते, तो पाठ नहीं वधिया हुंदा, वाला इन्ने पैसे भी देवे तो पाठी पाठ सिखा भी चज देना हो, इस करके बड़ी समस्या हो गई है। शुद्ध पाठ सिखा बंदे बहुत घट ने, इसलिए वधिया पाठी तैयार नहीं हो रहे। पहली गल है कि पाठी बनते ही बहुत मजबूरी ज बंदा, खुशी नाल कोई नहीं बनता है, रोटी पानी लिए होंगे चल कुछ कुछ तो करनी है जी, बहुते पाठी कोई 8वीं चो हटिया हो कुट खा के, कोई 10वीं हटिया है, तुम पुजे कुट के पई उन्होंने, क्योंकि 10वीं तक हिसाब ही है अंग्रेजी है, किसी हिसाब नहीं है कुट पे हट गया, किसी अंग्रेजी नहीं सी आती, साइंस नहीं आती, बहुत सारे पाठी जेडे पिंड लगे हुए हैं, ये है भी 8-8, 10-10 जिम्मा तब तबत पड़े हुए, प्लस टू का कोई विरला ड्रामा होना, BA तक नहीं होना, इसलिए क्वालीफाइड बंदे इस महकमे पसंद नहीं कर, व्याह नहीं छेती होंगे, मुंडा की करता है गुरुद्वारे का पाठी है, चलो पाठी हो पाठी भावे 15,000 मिलता हो,
मुंडा की करद कलर्क लगे भावे 5,000 मिलता वे तुसी कलर्क वाल अपनी कुड़ी व्याहोगे पाठी वाल नहीं व्याहोगे। पाठी वाल तो पाठी ही अपनी कोई कुड़ी व्याहेगा तुसी नहीं व्याहोगे। मैं दावे नाल कहना कलर्क नू चाहे 10,000 मिलता है महीने का तुसी अपनी कुड़ी ओदे वाल व्याह दोगे पर पाठी वाल नहीं क्योंकि स्टेटस नहीं है पाठी स्टेटस भी तो पाठी बेचारे का स्टेटस ही कोई नहीं है। इस करके इधर नू क्वालीफाइड बंदे होते ही नहीं है। चलो जिवें भी है हुण डंग ते सार ना ही गुरु महाराज कहते गुरमुख सच्ची उत्तम बाणी गुरमुख की बाणी रब्बी बाणी सच्ची रब्बी बाणी उत्तम बाणी भाव गुरमुख दे बोल सच्चे ने उत्तम ने। गुरमुख सचो सच बखाणी गुरमुख ते सच बोलता है सचो सच अलग सचो सच दस गुरमुख ते सच बोलता है। गुरमुख सद सेवें सचो सचा गुरमुख शब्द सुनाएगा जड़े गुरमुख होंगे ने सद सेवें सचो सचा परमात्मा गुरमुख तो सदा ही परमात्मा का सिमरन करते सेवें सिमरन करते हैं। गुरमुख शब्द सुनाएगा तो गुरमुख जड़ा है नाम ही अगे सुना है कि भाई नाम जपया करो नाम जपया करो। गुरमुख होवे सो सोझी पाए हमे माया भरम गवाए जड़ा गुरमुख होंदा है उन्हें सोझी आ जाती है। की सोझी आती है माया कारण अंदर हमे है भरम भटकन है वह खत्म कर लेता है क्योंकि इधर माया का मोह खत्म हो जाता है माया कारण हमे खत्म हो जाती है माया का जी भटकना है खत्म हो जाती है सोझी आ जाती। गुर की पौड़ी उत्तम ऊंची दर सच्चे हर गुण गाएगा गुरु की जिहड़ी पौड़ी है सिखे पौड़ी सिखे है जिवें श्लोक होंदे ने फिर अगे पौड़ी होंदी कुछ सिख्या दी। गुर की पौड़ी उत्तम ऊंची गुरु की सिख्या सारिया सिख्यावां तो उत्तम है दर सच्चे हर गुण गाएगा ते गुरमुख जड़ा है परमात्मा दे दर ते परमात्मा दे गुण गाउंदा है। गुरमुख सच संजम करनी सार गुरमुख जड़ा है नाम जपदा है संजम अपनियां इंद्रियां ते कंट्रोल रखदा है साडियां इंद्रियां ते साडे कंट्रोल जिहड़ी ताहीं असीं गलत मलत कम करदे हां किन्नी दुनिया ते इंद्रियां दी कंट्रोल ना हुण करे मुकदमे चल रहे हन ते कई जेल च बैठे हैं क्योंकि इंद्रियां ते कंट्रोल नहीं सी इस करके गलत काम कीते। इसलिए कहिंदे गुरमुख सच संजम करनी सार गुरमुख जिहड़ी करनी है उत्तम हुंदी है सच अनुसार होंगे ओदा इंद्रिया ते कंट्रोल होंदा है। गुरमुख पाए मोख द्वार गुरमुख नूं फिर मुक्ति मिल जाती है मोख द्वार मुक्ति दा दर पा मुक्ति गुरमुख नूं मुक्ति मिल जाती है पाव मरण तो बाद जमन रहत हो जाता है। पाए भगत सदा रग राता आप गवाए समाएंदा। अज एक बंदे दा आया कहिंदा मैं सिमरन च बैठा सी धर्मराज कोल चले की उत्थे देखदा कि साढ़े ते पिंड दे तीन मुंडे लाइन च खड़े ने उन्हां नूं फिर कटापा करन लग गए हो कह तुसी मीट खांदे रहे होए तुसी डंगर मार मार के खांदे रहे हो कहते मेरे सुरत खुले मैं उन्हां तों पुछिया उन्हां दे घरदिआं तों
भी सच्चा सचो सचो सच दसो थोड़े मुंडे मीट खांदे सी? कहते हाँ जी खांदे सी, असी भी खाने। कह जी उन्हें कुटापा हो रहा सी उत्थे। धर्मराज ने कहा सी तुसी मीट खांदे हो, तुसी जीवन मार मार के खांदे हो। कहते हुण तुहाडी मर्जी है, तुसी छड्डणा है कि खाई जाणा। ਕਹਿੰਦੇ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ, ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰੇ ਜੀਵ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਹਨ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਦੂਸਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦਾ ਕੋਈ ਅਧਿਕਾਰ ਨਹੀਂ। ਜਿਵੇਂ ਬਾਪ ਦੇ ਚਾਰ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਬੱਚਾ ਦੂਜੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੁੱਟਦਾ ਮਾਰਦਾ, ਦੂਜੇ ਨਾਲ ਬੇਇਨਸਾਫੀ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਬਾਪ ਨੂੰ ਉਹ ਬੱਚਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਦੇ ਦੂਜੇ ਬੱਚੇ ਨਾਲ ਬੇਇਨਸਾਫੀ ਕਰਦਾ। ਬਾਕੀ ਵੀ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਜਾਣਨ ਤੇ ਅੱਲਾ ਜਾਣ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਏ ਭਗਤ ਸਦਾ ਰੰਗ ਰਾਤਾ, ਆਪ ਗਵਾਏ ਸਮਾਇੰਦਾ। ਪਾਏ ਭਗਤ ਪ੍ਰੇਮਾ ਭਗਤੀ, ਪਿਆਰ ਸਹਿਤ ਭਗਤੀ ਕਰਨੀ, ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੇਮਾ ਭਗਤੀ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ। ਪਾਏ ਭਗਤ ਸਦਾ ਰੰਗ ਰਾਤਾ, ਉਹ ਪਿਆਰ ਸਹਿਤ ਭਗਤੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਸਦਾ ਹੀ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰ 'ਚ ਰੰਗਿਆ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਆਪ ਗਵਾਏ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰ ਹਉਮੈ ਖਤਮ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਹੈ, ਸਮਾਇੰਦਾ ਅਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਲੀਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਗੁਰਮੁਖ ਹੋਵੇ ਮਨ ਖੋਜ ਸੁਣਾਏ, ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਮੁਖ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਉਹ ਆਪਣੇ ਮਨ ਦੀ ਖੋਜ ਕਰਦਾ, ਫਿਰ ਜਿਸ ਨਤੀਜੇ 'ਤੇ ਪਹੁੰਚਦਾ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦਾ। ਜੋ ਵੇਖ ਕੇ ਆਇਆ ਤਾਂ ਹੀ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਉਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਥੇ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕੀਤਾ। ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਸਤਸੰਗ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਗਿਆ ਅਮਰੀਕਾ। ਸਾਡਾ ਪਾਠੀ ਵੀ ਸੀ, ਸਮਾਣੇ ਤੋਂ ਆਇਆ ਕਰਦਾ ਸੀ ਪਾਠੀ। ਸ਼ਰਧਾ ਦੇਖੋ, ਸਮਾਣੇ ਤੋਂ ਰੌਲ ਲਾਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ 6 ਤੋਂ 8, ਜਾਂ ਜਿੱਦੇ ਲੱਗਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਆਪਣਾ ਉਹਦਾ ਦਫ਼ਤਰ, 5 ਵਜੇ ਛੁੱਟੀ ਕਰਕੇ ਚਾਹ ਪਾਣੀ ਪੀ ਕੇ 6 ਤੋਂ 8 ਰੌਲ ਲਾ ਕੇ ਫਿਰ ਸਕੂਟਰ 'ਤੇ ਜਾਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ 'ਤੇ ਸਮਾਣੇ ਨੂੰ ਜਾਇਆ ਕਰਦਾ। ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਇੱਥੇ ਰੌਲ ਲਾਉਂਦਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਤੇ ਤਾਂ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲਾ ਕੇ ਰਾਜੀ ਨਹੀਂ ਬਹਾਨੇ ਬਣਾਉਂਦੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਜਵਾਨੀ ਹੁੰਦੀ, ਜਵਾਨੀ 'ਚ ਐਨਰਜੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀ, ਬੰਦਾ ਲਾਈ ਜਾਂਦਾ। ਬਾਕੀ ਸ਼ੌਕ ਹੁੰਦਾ, ਕੁਦਰਤ ਵੱਲੋਂ ਦਾਤ ਹੁੰਦੀ। ਕਈ ਵਾਰ ਤਾਂ ਸਰੀਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਗਿਆ ਦਿੰਦਾ, ਫਿਰ ਬੰਦਾ ਕਿਆ ਕਰੇ। ਹੁਣ ਜਿਵੇਂ ਹੁਣ ਰਘਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਗਏ, ਮੈਂ ਜਦੋਂ 2 ਘੰਟੇ ਇੱਕ ਪੜ੍ਹ ਸੰਥਿਆ ਦਿੱਤੀ, ਕਥਾ ਕੀਤੀ, 1.5 ਘੰਟਾ ਅਰਦਾਸਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, 4 ਵਜੇ 4:15 ਤੋਂ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਹੋਇਆ, ਜਾ ਕੇ 8:30 ਵਿਹਲਾ ਹੋਊਂਗਾ। ਵੱਡੀ ਉਮਰ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਸਰੀਰ ਥੱਕ ਜਾਂਦਾ। ਇਸੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਅੱਜ ਸੰਥਿਆ ਤੂੰ ਦੇ, ਵੀ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਰੈਸਟ ਕਰ ਲਾ। ਕਈ ਵਾਰ ਬੰਦਾ ਥੱਕ ਜਾਂਦਾ ਉਮਰ ਨਾਲ, ਸਰੀਰ ਦੀ ਤਾਕਤ ਨਾਲ। ਕਈ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ ਜਵਾਨੀ ਹੋਰ ਗੱਲ ਹੁੰਦੀ, ਜਵਾਨੀ 'ਚ ਹੱਸ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਇੱਕ ਦੇ ਘਰ ਗਿਆ ਮੈਂ, ਚੜ ਰਿਹਾ ਰੈਂਪ, ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਪੈਰ ਟਿਕਾ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਮੈਂ। ਜੈਮਲ ਸਿੰਘ ਆਹੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ, ਕੁਛ ਸਾਲ ਟਪੂਸੀਆਂ ਮਾਰ ਕੇ ਚੜ੍ਹਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਜੇ ਕਿਤੇ ਡੇਗੀ ਨਾ ਪਵੇ, ਇਮਬੈਲੈਂਸ ਨਾ ਹੋ ਜੇ, ਧਿਆਨ ਨਾ ਚੜ੍ਹ। ਹੁਣ ਜੇ ਵੱਡੀ ਉਮਰ 'ਚ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਕਰਾਂਗਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਤਾਂ ਬੇਵਕੂਫ਼ ਕਹਿਲਾਵਾਂਗਾ, ਇੱਕ ਕੋਈ ਲੱਤ ਪਾ ਆਪਣੀ ਚੜਾ ਲਾਂਗਾ, ਨਾਲੇ ਬੇਵਕੂਫ਼। ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੰਦੇ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਧਿਆਨ ਨਾ ਤੁਰੇ, ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਦੇਣ ਲੱਗ ਜਾਣੀ, ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਸਿਆਣੇ ਸੀ ਜੀ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਮਰ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਬੜਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ। ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ।
जो तिस पावै सोई करसे जो सच्चे मन पाएगा। जिहड़ा गुरमुख हुंदा है वह मन की खोज करता है, दूजिआं नूं दसदा है, सच्चा नाम सदा लिव लाए, परमात्मा के नाम नाल लिव ला के रखता है। जो तिस पावै सोई करसे, जो परमात्मा नूं चंगा लगता है गुरमुख उही करता है, अपनी मर्जी नहीं करता। जो परमात्मा नूं चंगा लगता है गुरमुख वह करता है। जो सच्चे मन पाएगा, जो परमात्मा के मन नूं पाउंदा है उही गुरमुख करता है। जां तिस पावै सतगुरु मिलाए, जदों परमात्मा नूं चंगा लगता है साडा मेल गुरु नाल करवांदा है, साडा मेल परमात्मा ने गुरु नाल कराया, ढंग तरीका कोई वरत दिंदा, कोई ना कोई ढंग तरीका वरत, कोई ना कोई कहिंदा आ वी चलीए सत्संग च, जे उहदे भागा च है वह मन जांदा है, जे अजे भागा च नहीं फिर कोई बहाना बनांदा है। बाई चांस भागा दे विच सी ते उह दिन भी आ गया जिस ना गुरु नाल, जिस दिन गुरु नाल मेल होना सी, तुसी कहा ते वो मन गया तेरे नाल आ गया, फिर वो आई गया है। पहला आपां नूं दूजे नूं लियाउणा पैंदा, फिर आपे आई जांदा। एक प्रेरणा साडा फर्ज बनदा, कोई मन्ने ना मन्ने ये उहदी मर्जी, असीं नाराज़ नहीं होना। कई वारी आपां वो नहीं आ यार मैं स्कूटर चले बैठ मेरे मगर, आ मैं कार ते जा रहा मेरे मगर बैठ बैठ कार चली आप, कई बार तैयार हो जाते चल चल कार जा रही बह जाने। पहला लियाना पैंदा है, आ मैं चलिया आ जा मेरे नाल, जे तो नेड़े ही होवे जिवें इत नाल दी कलोनी, फिर तो बंदा वैसे ही तुर के आ जांदा। अपनी कलोनी मैं एक बार लंगर छकन जाना हुंदा, मैं उन्होंने कहना भैया थोड़ी देर तो है आप तुर के चले चलते, चलो हुण सत्कार करदे ने कार लैके आ जांदे ने, वो गल वक्खरी है। नहीं तो नेड़े जाण च मेरी तो कोई शर्त नहीं, हाँ जी मैंने जरूर कार च लैके जाओ, चलो थोड़े दूर जाना है तो हुण इन्ना तुर नहीं हुंदा, थक लत्तां थक जांदी, वो तो होर गल। सो कोशिश करनी चाहिए, जिन्ना क शरीर कम करता है इस तो कम लेना चाहिए है। अभी भी प्रकाश कौर जी औखे होके तुरदे ने, पर मैं कहा तुसी आई जाओ, नहीं इन्ना भी खड़ जाएगा शरीर। हुण ठीक है भाई आपां सत्संग जाना है, बंदा तैयार भी हुंदा है, चाह पानी भी पींदा है, एक्टिव भी हुंदा है भी जाना है, तुर के भी आना है। जे पांच सत दिन ना आए फिर नकना चल ठीक है, तो घर ही सुन लैने, आही चीज घर भी तो सुनी जा सकती, पर नहीं जो गुरु की हजूरी जाके फल मिलते ना वो घर नहीं मिलते। ज्ञान इत्थे भी हो रहा है, कथा सुन के ज्ञान घर भी हो जाएगा, पर नहीं गुरु की हजूरी गुरु की होंगी, गुरु महाराज की कृपा होंगी। सो जिन्ना समा शरीर आ गया तो मैं ये नहीं कहता कि जरूर तुम इतें ही आओ जी कथा सुन, जिथे भी तुहाडा जी करता है मन मनदा है उत्थे तुसी कथा सुन लो। इसलिए मैं कोई शर्त नहीं लाता इतें ही आके सुनो, अला कहते बाबा जी मैंने की इंटरस्ट, कहते इतें ही आके सुनो। सो गुरु महाराज कहने जां तिस भावै सतगुरु मिलाए, जदों परमात्मा दा जी करदा है सानू गुरु नाल मिला दिंदा है। जां तिस भावै तां मन वसाए, इहनूं मन नहीं पढ़ना, मन मन हुंदा मनना, मन बिना टिप्पी तो पढ़ना मन विच,
ਜਾਂ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਤਾਂ ਮਨ ਵਸਾਏ। ਜਦੋਂ ਫਿਰ ਜੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਜੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮਨ 'ਚ ਵਸਾ ਲੈਂਦਾ ਹੈ। ਆਪਣੇ ਭਾਣੇ ਸਦਾ ਰੰਗ ਰਤ, ਭਾਣੇ ਮਨ ਵਸਾਏਂਦਾ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪਣੇ ਭਾਣੇ 'ਚ ਸਦਾ ਹੀ ਰੰਗਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਭਾਣੇ ਮਨ ਵਸਾਏਂਦਾ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪਣੇ ਭਾਣੇ ਅਨੁਸਾਰ ਹੀ ਜੀਵ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਵਸਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਮਨ ਅਠ ਕਰਮ ਕਰੇ ਸੋ ਛੀਜੈ, ਛੀਜੈ ਦੇ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਅਠ ਕਰਕੇ ਜ਼ਿੱਦ ਕਰਕੇ ਕਰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਉਹ ਆਤਮਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਛਿੱਜਦਾ ਹੈ, ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੁੰਦਾ। ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਮਨ ਅਠ ਕਰਕੇ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜੇ ਤਪੱਸਵੀ ਸਨ, ਇਹ ਮਨ ਅਠ ਕਰਕੇ ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ। ਭੁੱਖੇ ਪਿਆਸੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਨੰਗੇ ਰਹਿਣਾ ਹੈ, ਧੁੱਪੇ ਬਹਿਣਾ ਹੈ, ਗਰਮੀਆਂ ਸਰਦੀਆਂ 'ਚ ਇਹ ਮਨ ਅਠ ਸੀ। ਨਹੀਂ, ਸਿੱਖ ਧਰਮ ਕਹਿੰਦਾ ਪਿਆਰ ਸਹਿਤ ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਕਰੋ, ਹੱਠ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਜਿੰਨੀ ਸਰੀਰ ਆਗਿਆ ਦਿੰਦਾ ਓਨਾ ਹੀ ਕਰਨਾ, ਹੱਠ ਕਰਨ ਨਾਲ ਸਰੀਰ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ। ਅਤੇ ਸਿੱਖ ਨੇ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਸਰੀਰ ਤੋਂ ਭਾਈ ਪਰਿਵਾਰਕ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰਾਉਣੇ ਨੇ, ਦਸਾਂ ਨਾਂ ਦੀ ਕਿਰਤ ਵੀ ਕਰਨੀ, ਆਪਣਾ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਪਾਲਣਾ ਹੈ, ਉਹ ਸਰੀਰ ਦੀ ਵੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਬਹੁਤੇ ਭੇਖ ਕਰੇ ਨਹੀਂ ਭੀਜੇ, ਭੀਜਿਆਂ ਦਾ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹੋਣਾ। ਜੇ ਕੋਈ ਬਹੁਤੇ ਭੇਖ ਕਰੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਭੇਖ ਧਾਰਨ ਕਰਨਾ ਪ੍ਰਸੰਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਉਹਨੂੰ ਸਾਡੇ ਕੱਪੜਿਆਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਸਾਡੇ ਢੱਕੇ ਹੋਏ ਸਿਰ ਨਾਲ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਹ ਤਾਂ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ। ਕੋਈ ਰੋਣ ਮੋਣ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਤੂੰ ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਰਵਾਉਣਾ ਹੈ, ਰੱਬ ਦਾ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਹਿਤਾ ਤਾਂ ਜੂੜਾ ਰੱਖਣਾ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਰੱਬ ਨੂੰ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ। ਰੱਬ ਵੱਲੋਂ ਤੁਸੀਂ ਮੋਨੇ ਹੋ ਚਾਹੇ ਜੂੜੇ ਵਾਲੇ ਹੋ, ਰੱਬ ਨੇ ਤਾਂ ਦੇਖਣਾ ਕਿ ਕੀ ਇਹ ਠੀਕ ਕਰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕੀ ਇਹ ਨਾਮ ਜਪਦਾ ਹੈ। ਬਸ ਹੁਣ ਤਾਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਦੋ ਵੇਖਣੀਆਂ। ਉਹਦੇ ਲਈ ਨੰਗੇ ਰਹੋ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਕੱਪੜੇ ਪਾ ਕੇ ਰੱਖੋ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਰੋਣ ਮੋਣ ਹੋਵੋ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਚਿੱਟੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਓ, ਜੋਗੀਆ ਰੱਖਦੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਓ, ਜਿਹੋ ਜਿਹੇ ਮਰਜ਼ੀ ਪਾਓ, ਰੱਬ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਦੇਣਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਗੁਰੂ ਧਾਰਨ ਕੀਤੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸੁਣਾਇਆ ਵੀ ਸੀ, ਪ੍ਰੇਮ ਨਗਰ ਮੈਂ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਇੱਕ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੰਦੂ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਆਏ ਸੀ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸਤਸੰਗ ਹੈ ਸਾਡੇ ਘਰ, ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਆਇਓ। ਮੈਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਬੈਠੇ ਉਹਨਾਂ ਸਤਸੰਗ ਕੀਤੀ, ਸੋਹਣੀ ਕੀਤੀ। ਬਾਅਦ 'ਚ ਲੱਗੇ ਰੋਟੀ ਖਾਣ, ਉਹਨਾਂ ਲੱਕੜੀ ਦੀ ਪਲੇਟ ਕੱਢ ਲਈ, ਲੱਕੜੀ ਦੀ ਕੌਲੀ ਕੱਢ ਲਈ, ਲੱਕੜੀ ਦਾ ਚਮਚਾ ਕੱਢ ਲਿਆ। ਕਹਿ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਪਲੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੋਟੀ ਰੱਖ ਦਿਓ, ਇਹ ਲੱਕੜੀ ਦੀ ਕੌਲੀ 'ਚ ਸਬਜ਼ੀ ਪਾ ਲਓ। ਲੱਕੜੀ ਦੀ ਕੌਲੀ 'ਚ ਲੱਕੜੀ ਦੀ ਪਲੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਰੋਟੀ ਖਾ ਰਿਹਾ। ਰੋਟੀ ਖਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਮਹਾਤਮਾ ਜੀ ਆਪਾਂ ਵੈਸੇ ਵਿਚਾਰ ਕਰ ਰਹੇ, ਕੋਈ ਮੈਂ ਨੁਕਤਾਚੀਨੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਬਈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਖਾਧਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਪਿੱਤਲ ਦੀ ਪਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਟਾ ਗੁੰਨਿਆ, ਲੋਹੇ ਦੇ ਤਵੇ 'ਤੇ ਰੋਟੀ ਪਕਾਈ, ਆਪਣੀ ਥਾਲੀ 'ਚ ਰੋਟੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੱਤੀ, ਗਲਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਾਣੀ ਲੈ ਕੇ ਆਏ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਤਾਂ ਉਹ ਸਟੀਲ ਦੇ ਭਾਂਡਿਆਂ 'ਚ ਲੈ ਕੇ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲੱਕੜੀ ਦੇ ਭਾਂਡੇ ਖਾਣ ਨਾਲ ਕੀ ਫਰਕ ਪੈਂਦਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਹਾਂ,
पर जिवें तुहाडे दसम पातशाह ने तुहानूं कहा कि इस तरह तुसी खाना पीना ते रहना है। इस तरह साडे गुरु ने कहा कि लकड़ी दे भांडे च खाना है, बस साडी मजबूरी है। जे असीं गुरु की गल नहीं मनते फिर असीं चेले कदे होए। मैं हाँ तुहाडी गल भी ठीक है, कहिंदा तुहाडी गल मैं मनदा, पढ़े लिखे मैं, मैनूं पता है भी लकड़ी दे भांडे खाण नाल नहीं कोई फर्क पवेगा, पर गुरु ने कहा है इसलिए मजबूरी है। गुरुआ ने भी तो पंके संसार लिए खड़े करते, कोई किहो जिहा कोई किस तरह रहे कोई किस तरह, आपस लड़ी जांदे बस। धर्मां दा झगड़ा इसे करके ही है, जे होवे ही ना इस तरह कुछ आप जे मर्जी कित रही जाओ। हर धर्म वाला कहिंदा दूजे मेरे धर्म वाले वर्गे होण, मेरे वर्गे होण, इत्थे ही रौला सारा। जिन्हें भी हिटलर मुसोलिनी ते रूस दे डिक्टेटर चाइना दे डिक्टेटर होए, जेड़े ने हिंदुस्तान जिन्हें साढ़े राज कीता जुल्म कीते, उन्हां दी यही कोशिश सी कि जो साडा धर्म है यही सारे लोगों का होवे। उस तरह हो नहीं सी सकदा, वो फिर जुल्म करदा अपनी गल मनवा, जुल्म होंदा नहीं तो जिवें किस दी मर्जी रही जो लेना ना देना। पर हुण ते हो गया है, हुण स्यापा ते बाणी च लिखिया भी गुरु तो बिना परमात्मा मिलदा नहीं है। ये तो अल्लाह जाने मिलदा है कि नहीं मिलदा, पर सारे धर्मां च ही लिखा कि गुरु तो बिना रब नहीं मिलता, इसलिए गुरु वाला होना पैना। जद गुरु वाला होना पैना तो फिर गुरु की गल भी मननी पैनी। मनुख आप ही गुलाम हो जाता है। मान लो रब नहीं मिले ता कि आसमान डिग पे गए, की हो जाएगा जी, कोई टंग टुट जाएगी, की हो जाएगा? आप मर गए, साडे नाल की होया की नहीं होया, असी केड़ी जून च गए सानू की पता, असी पिछली केड़ी जून च सी सानू की पता, कीड़े मकौड़े सी पशु पंछी की सी। हर एक जून नूं अपनी जूनी प्यारी हुंदी है। देखो तुसी महल च रह के भी खुश नहीं, पर कीड़ी नूं महल च छड़ दो, उहनूं महल नाल कोई लेना देना नहीं। वह वेखे किते खुड है, वह खुड च वड़ के खुश है, उहनूं महल नाल कोई लेना देना। इह तां असीं ही वक्त पड़े हुए, वड्डे वड्डे घर चाहीदे ने, आ चाहीदा आ चाहीदा। चूहा खुड च रह रहा है, कीड़िया खुडा च रह रहे, पता किन्ने क चीज खुडा च रह रहे, और साढ़े तो वाद आनंद च ने, साढ़े तो वाद च आनंद ने। असी महलां च रहिंदे वक्त नूं फड़े, चिंता लगी रहिंदी दिन रात, कोई ना कोई चिंता, बाकी कोई जीव चिंता नहीं करता। सो मेरा भरा क्या कद, जे रब ने मेरे तो पूछा बी तेनू केड़ी जूनी चाहिए, मैं कहा कि जी मैनू मनुखा जीवन नहीं मिलता, होर जिथे मर्जी है भेज दो। ये तो स्यापा ने रही चिंतावान ने, दिन रात लगे रहो जाकर दे, पंछी ने पशु ने कुछ किस्म अपने बच्चे पाल देने, फिर अपने आद अपना कमाओ खाओ। पशु नहीं साडे वांगू भी हां हमेशा नहीं, वह मोह खत्म हो जाते, बस बच्चा जो दुध दुध पीनो हट गया पशु का, खत्म कम अपना कमा ते खा, मां नू कोई चिंता नहीं है। जा अपने चाहे रूड़िया दे चौके खा ते चाहे पुत्र नू रख ले। इस करके धर्म कहते जी बहादुर बनाता, पर मैं देखा धर्म मनुख नूं डरपोक भी बनाता, आ ना हो जाए ओ ना हो जाए वाह ना हो जाए, बंदा डरपोक हो जाता। बहादुर तो कोई विरला ही टावा बढ़ता होना, धर्म डरपोक बनाता, बहादुर बहुत घट बना।
सच बोलना सच सहना बहुत मुश्किल है। धर्म कहता सच बोलो जी, सच सुनो जी, सच बोल के जाएगा कितने, कुट कटन गए लोग। सच बोल के औखा, एक बीबी बोली कुट खा ली ना, हुण जिहड़े उहदे चमचे ने जदों तां असीं हिमाचल च जाणा सानूं कुट दिंदे ने उत्थे, टैक्सी वाले कुट दिंदे ने। हुण हिमाचल दी टैक्सियां वाले ने ते पंजाब दी टैक्सियां वाले ने आपां यूनियन बना ली दोनों ने कि हिमाचल दी कोई टैक्सी पंजाब च आवे उहने तुसीं अपणे रख्या करनी, पंजाब दी टैक्सी हिमाचल च आवे हिमाचल वाले रख्या करनी, तां कि एवें दवानी दे लोक पोलीटिकल बंदे मगर लग के टुकटड़ा देण। पहला लोग पंगे ही लेंदे तुसी पंजाह रुपये दे कहिंदे बंदे, ये जिहड़ी जनानियां ने सौ सौ दियां ने सड़कां ते बैठियां, वी अगले नूं कोई शौक है गर्मियां दे मौसम धुप्पे बहण दा, मजबूरी च बैठे ने पंजाह रुपये दी जनानियां ने सड़कां ते बैठे। बोलण दा वी वेखणा दा चाहीदा सी की बोलण लगे। गुरु महाराज कहते मन हट कर्म करे सो छीजे, जेड़ा मन दे हट ना कर्म करदा ओदा नुकसान हुंदा। बहुते पे करे नहीं भीजे, भीजे दा प्रसन्न हुंदा। जे कोई बहुते भेख धारण करे तो परमात्मा प्रसन्न नहीं हुंदा। बिख्या राते दुख कमावे, दुखे दुख समाए। बिख्या राते जिहड़े हराम की कमाई च लगे हुए हैं, जिहड़े बुराइया दे विच बिख्या विषय विकारा च लगे हैं, दुख कमा, वो ऐसे कर्म करते हैं जिन्हां दा नतीजा दुख रूप हुंदा। दुखे दुख समाए ते फिर दुख दे विच ही लीन रहिंदे हन, भाव दुखी ही रहिंदे हन, क्योंकि कम माड़े करदे हन, नतीजा दुख रूप हो जांदा। गुरमुख होवै सो सुख कमाए, जिहड़ा गुरमुख हुंदा उह कम करदा जिन्हां दा नतीजा सुख रूप हुंदा है। मरण जीवन की सोझी पाए, ਉਹਨੂੰ ਮੌਤ ਤੇ ਜੀਵਨ ਦੀ ਸੋਝੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਜੀਵਨ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਉੱਥੇ ਮੌਤ ਵੀ ਹੋਣੀ ਹੀ ਹੋਣੀ। ਜੀਵਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮੌਤ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਨੂੰ ਸਮਾਂ ਮਿਲਿਆ ਹੈ ਉਹ 'ਚ ਅਸੀਂ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀ, ਇੱਕ ਸ਼ੁਭ ਕਰਮ ਕਰਨੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਬੰਦਗੀ ਕਰਨੀ। शुभ कर्म करने, दसानों की किरत करनी, अपना परिवार पालना, नाल भजनगरी करनी। मरण जीवन जो सम कर जाने सो मेरे प्रभ भाई, जिहड़ा जन्म नूं ते मौत नूं बराबर समझे, सम हिंदी दा शब्द है बराबर, जिहड़ा जीवन ते मौत नूं बराबर समझदा है सो मेरे प्रभाजा, वो मेरे परमात्मा नूं चंगा लगदा। गुरमुख मरे सो हैं परवान, जिहड़े गुरमुख मरदे हन वो परमात्मा दी नज़रां च परवान हो जांदे। आवण जाना शब्द पछाण, जम्मण मरण बारे उन्हों नाम राही पता लग जांदा कि जम्मण मरण ते बणिया होया है। आना जाना तो संसार च बनया होया, मरे ना जम्मे ना दुख पाए, मन ही मन समाए। जिहड़ा गुरमुख हुंदा है वह फिर ना जमदा है ना मरदा है ना दुख पाउंदा है, मन ही मन समाए, उहदा मन मन दे विच ही लीन हो जांदा है, पर मन अपनी मर्जी नहीं करदा। गुरमुख मन दे अधीन नहीं हुंदा। असी मनमुख हाँ, कुछ गुरमुख हाँ, कुछ मनमुख हाँ, इसलिए असी मन दे कई बार अधीन हो जाते हैं, फिर दुख पाते हैं।
मन खोटा है वो साढ़े तो माड़े काम करांदा है फिर उहदा नतीजा असीं दुख भोगदे। सेवड़ भागी जिन्हें सतगुर पाया वो वड़े भागां वाले हैं जिन्हां नूं गुरु की प्राप्ति हुंदी है। क्यों हमें विचों मोह चुकाए वो गुरु दे आखे लाके अपने अंदरों मोह माया खत्म कर लेंदे ने हमें खत्म कर माया जिहड़ा मोह है वह खत्म कर लेंदे ने। माया होना होर गल है माया का मोह होना होर गल है। जदों माया नाल मोह होवेगा फिर असीं माया कमाउण लई गलत काम ढंग तरीके वरतांगे। ते जे असीं याद रखांगे माया तुसीं कमाणी है पर गुरु नानक जी कहिंदे भाई दसां नौ दी किरत करके कमाणी बस फिर माया ते होवेगी उहदे नाल मोह नहीं। जिथे मोह होएगा उहदे कारण गलत काम होएगा ही होएगा। मन निर्मल फिर मैल न लागे दर सच्चा सोभा पाइंदा फिर मन निर्मल हो जाता है फिर दोबारा मैल नहीं लगती दर सच्चा परमात्मा दे दर ते सोभा पाइंदा। जो जाता है फिर उन्हें वड्याई मिलती है आपे करे कराए आपे। परमात्मा आप ही करन वाला है आप ही करवाउन वाला है। आपे वेखे थाप उथापे थाप हुंदा बनाउणा उथापे हुंदा ढाउणा। परमात्मा सृष्टि बनाउंदा है आपे ही ढाउंदा है नाश करदा आप ही वेख रहा है। बनाने वाला भी उही है ढाने वाला भी उही है। गुरमुख सेवा मेरे प्रभ भाव है सच सुन लेख है पाएगा। जिहड़ा गुरमुख हुंदा है उहदी सेवा मेरे परमात्मा नूं चंगी लगती है। गुरमुख सेवा मेरे प्रभ भाव है गुरमुख दी कीती सेवा परमात्मा नूं चंगी लगती है। सच सुन लेख है पाइंदा फिर परमात्मा गुरमुख दे मुहों सच सुनदा है नाम सुनदा फिर लेख है पाउंदा फिर अपने खजाने च पाउंदा। गुरमुख सचो सच कमावे सचो सच पाल नाम गुरमुख नाम दी कमाई करदा है। गुरमुख निर्मल मैल न लावे गुरमुख निर्बल हुंदा है उन्हूं फिर मोह माया दी मैल नहीं लगती है। नानक नाम रते विचारी नामे नाम समाएंदा फिर जिहड़ा है गुरमुख जिहड़ा है नाम रते विचारी नाम न रंगे जांदे हन विचार वण हो जांदे हन नामे नाम समाएंदा ते नाम दे राहे ही नाम दे विच लीन हो जांदे। मारू महला तीजा आपे सृष्ट हुकम सब साजी परमात्मा ने अपने हुकम नाल सारी सृष्टि साजी है। हुण तो हुकम करता सृष्टि साजी जाए तो सजनी शुरू हो गई। हुण तो हुक्म ही करना सृष्टि तो आपे सजेगी आपे सृष्ट हुक्म सब साजी आपे थाप उथाप निवाजी। परमात्मा आप ही सृष्टि साजन वाला है उथाप आप ही नाश करन वाला है आप ही नाम जपा के निवाजदा है आदर माण दिंदा है। जीवन परमात्मा आप ही बनाता है उथाप आप ही मारता है ते नाम दी दार दे के आप ही उन्हें निवाजदा है आदर मान दिंदा है। आपे नियम करे सब साचा साचे साच मिलाइंदा परमात्मा आप ही न्याय करता है साचे साच मिलाइंदा साचे नाम राही
साज अपने नाल मिलाएंदा मिला लेंदा और नाम दे राही जीव नू अपने नाल मिला लेंदा। काया कोट है आकारा, काया शरीर, काया बोलोगे हिंदी दे, काया बोलोगे पंजाबी दे, अर्थ शरीर है, कोट किला है। ये शरीर एक किले दी नहीं है, माया मोह पसरिया पासा है। इस शरीर रूपी किले च माया दे मोह दा पसारा है, मनुख दे अंदर माया दा मोह है, वो मोह चाके सारा पसारा कर रहा है। बिन शब्द पसमे की ढेरी खेहू खेर लाएंगे, पर जो नाम नहीं जपदा ते खीर तो मिट्टी की ढेरी हो जाने, भसम सुआह नू कहंदे। आपा अग बाली वो जी सुआह उन्हें कहंदे हिंदी भसम। जदो सुआह किसी साधु दे शरीर नू लग उन्हें कहंदे बभूत, हुंदी सुआह ही हो। जदो किसी साधु दे शरीर नू लगदी उन्हें कहंदे बभूत, हिंदी कहंदे बभूति, बभूत हुंदी सुआह ही हो। पर साधु दे शरीर नू नाल लगन करके वो सुआह पवित्र हो जांदी, इसलिए उन्हें कहंदे बभूति। पर जे नाम नहीं जपदा बिन शब्द अखीर नूं इह शरीर ने सुआह दी ढेरी हो जाणी, खेहू खेर लाएंदा ते अखीर नूं इह शरीर मिट्टी च रल दिंदा, मिट्टी च रल। काया कंचन कोट अपार, जिस विच रव्या शब्द अपार। ओ शरीर जिस जे नाम वसन, अपारा परमात्मा दा नाम वसदा है, ओ शरीर कंचन कोट सोने दी समझो, सोने दा किला है, पाप पवित्र है, सोना शुद्ध ते पवित्र गिणिया गया क्योंकि अंदर नाम है। जिस विच रव्या शब्द अपार, उस शरीर दे विच नाम वसदा, रव्या है वसदा है अपारा परमात्मा दा, क्योंकि उस दे विच परमात्मा दा नाम वसदा है, इसलिए उस शरीर रूपी किला कंचन सोने वर्गा है। गुरमुख गावे सदा गुण साचे, मिल प्रीतम सुख पाए। जिहड़ा गुरमुख हुंदा है वो हमेशा परमात्मा दे गुण गाउंदा रहिंदा है, मिल प्रीतम परमात्मा नूं मिल के सुख पाएंदा, उन्हूं सुखां दी प्राप्ति हुंदी। काया हर मंदर हर आप सवारे, तिस विच हर जीव वसै मरारे, क्योंकि परमात्मा इस शरीर दे विच वसदा, तिस विच हर जीव वसै मरारे, इस परमात्मा इस शरीर च वसदा है, इसलिए शरीर रूपी घर नूं मंदर घर नूं कहिंदे। इस शरीर रूपी घर नूं परमात्मा आप ही सवारदा है, वो किवें सवारदा है, नाम दी दात दे के, जप वही नाम उहदा साकार समर जांदा। तिस विच हर जीव वसै मरारे, गुर कै शब्द वणजन वापारी, नदरी आप मिलाएंगा। गुरु दे शब्द राही, गुरु दे दिते गुरमंत्र राही, जिहड़े व्यापारी ने नाम दा वणज करदे ने, नाम दा व्यापार करदे ने, नदरी फिर परमात्मा आप मिलाएंगा, आप उन्हां नूं अपने नाल मिला लैंदा है। सो सूचा जे क्रोध निवारे, जेड़ा अपने अंदर क्रोध दूर कर लैंदा ओहदा मन सुचा हो जांदा, क्रोध साडे मन नूं मिलिया करदा। शब्दे बूझे आप सवारे, नाम राही उहनूं सोझी हो जांदी है, फिर नाम राही अपने आप नूं सवार लैंदा है। आपे करे किराए करता, आपे मन वसाईंदा,
परमात्मा आप ही करन वाला है, आप ही कराउन वाला है, ते आप ही मन दे विच नाम नूं वसाउन वाला है। निर्मल भगत है निराली, परमात्मा जिहड़ी भगती है निर्मल है, यह निराली है, दूजियां तो वक्खरी है। मन तन धोवें शब्द विचारे, जिहड़े परमात्मा दे भगत ने गुरमुख ने, शब्द विचारे शब्द ही विचार राही, भाव सिमरन राही, बाणी राही अपने मन ते तन सवार लेंदे। अनदिन सदा रहे रंगराता, कर किरपा भगत कराएंदा। जिन्हां दे परमात्मा किरपा करके भगती कराउंदा है, अनदिन सदा रहे रंगराता, दिन रात प्रभी प्यार च रंगिया रंगिया। सो जिस ते परमात्मा किरपा करदे दिन रात परमात्मा नाम जपदे, परमात्मा प्यार च रंगिया रंगिया। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। हुण अपने को 3 मिनट ने अपने सिमरन करना। पवित्र बाणी की कथा वार्ता हुई है, सिमरन होया, किते गए वार्ता नूं किते गए सिमरन नूं सचखंड विखे प्रवान करके संगतां ते मेरा प्रत रखना है। खुशियां खेड़े चढ़दियां कलम बख्शनिया, दुखां कलेशां दा नाश करना, नाम बाणी दा पैर बख्शना है,
आप जी की पार कृपा द्वारा हुण तक दा समा सुख शांति नाल बतीत होया। दारियां संगतां दी बाकी रहिंदी रात सुख शांति नाल बतीत कराउण दी कृपालता करन। आज दर ते जो जी आवे सराजी जावे, नानक नाम चढ़दी कला तेरे पाणी सरबत दा भला। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतह।